क्यों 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 क्यों? Where is क्यों going? Where is Fladu going? Flurry koi? Ore baba! Look at Flurry, how excited! But they don't know where they are going actually. We are taking them to vet क्योंकि फ्लरी और कियारा का आज होने वाला है एक वैक्सीनेशन। जो ईयरली वैक्सीनेशन है उसमें से कुछ भी अभी ड्यू नहीं है, बट द केनल का वैक्सीन जिसके बारे में हमें यहीं पे वेट से पता चला है, सो दैट वैक्सीन वाज आउट ऑफ स्टॉक। वो हम पूजा से पहले ही दे देना चाहते थे, बट वो अभी अवेलेबल हुआ है, कल ही कॉल आया था। सो टुडे वी आर टेकिंग बोथ ऑफ देम टू द क्लिनिक, वहाँ पे वैक्सीनेशन करवाएंगे। और इस वैक्सीन के बारे में आप लोगों को मैं और डिटेल में बताती हूँ, बिकॉज इन बैंगलोर वी वर नॉट अवेयर ऑफ दिस वैक्सीन। ये वैक्सीन इनको बचपन में भी नहीं मिला है, बट इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट दिस वैक्सीन, दैट्स व्हाट वी ऑल्सो केम टू नो। डॉक्टर से पता चलने के बाद हमने भी थोड़ा सा हमारी रिसर्च इधर उधर लगाई है, एंड व्हाट वी गॉट टू नो दैट इन फ्यू सिटीज़ दिस वैक्सीन इज़ ऑल्सो मैंडेटरी। तो उसके बारे में मैं आप लोगों को धीरे धीरे व्लॉग में बताऊँगी, आज के ही व्लॉग में। अभी फ़िलहाल चलते हैं फ्लरी और क्यू को लेके। बेचारे इतने एक्साइटेड, इतने इनोसेंट है ना, इतने एक्साइटेड होके जा रहे हैं, पता भी नहीं कि डॉक्टर के पास जा रहे हैं, वो भी इंजी लेने। वी हैव रीच्ड एंड टुडे फ्लरी एंड क्यू गॉट स्मॉल गिफ्ट फॉर डॉक्टर अंकल, बिकॉज वी आर कमिंग टू मीट डॉक्टर अंकल फर्स्ट टाइम आफ्टर दुर्गा पूजा। दिस इज टोकन ऑफ लव फ्रॉम फ्लरी एंड क्यू फॉर डॉक्टर अंकल एंड फॉर हिज स्टाफ ना बाबा। তুমি দাদাকে দেবে ওখানে, দাদা ভাই দিদি ভাইগুলোকে? कियारा उसको डरा दिया। बस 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 থাক থাক, অনেক হয়েছে, ব্যাস ব্যাস। কোথায় যাবে? আর বসবে না, এখানে বসবে না। একটা ইঞ্জি, ছোট্ট ইঞ্জি, ছোট্ট করে ইঞ্জি, ছোট্ট করে। গুড গার্ল, কিয়ারা ভেরি গুড গার্ল। তাহলে in a while I know you're coming home. Tonight I know you will be coming home. আগে বুঝে নিচ্ছে অন্য কিছু। मम्मा मम्मा किसी क्योंकि आज बहुत टाइम लग गया। वी रीच्ड इवन बिफोर द डॉक्टर रीच्ड, बट डॉक्टर घोष इज़ अ वेरी बिजी डॉक्टर। सो जब हम वहाँ पे गए, हमारा 11 नंबर पे हमारा नाम था, तो हमारे पहले भी 10 पेशेंट्स थे, बट आई थिंक सम ऑफ देम ऑलरेडी वेंट होम, क्योंकि डॉक्टर घोष आज थोड़ा सा लेट आए हैं। तो फाइनली हमारा टाइम आया 8 o'clock, अभी टाइम हो रहे हैं 9। घर आ गए हैं। फ्लरी कियारा हैड वेरी लिटिल फूड बिफोर गोइंग, दैट वाज ऑलमोस्ट अराउंड 5 o'clock। फ्लरी गिफ्ट लाई है मेरे लिए। थैंक यू मामा, थैंक यू सो मच, सो मच। गिफ्ट लाती हो पर देती तो नहीं हो। अभी हम लोग अभी घर आए हैं, थोड़ा सा चाय वाय पीते हैं क्योंकि थोड़ा टायर्ड लग रहा है। एक्चुअली आप कहीं पे बिजी रहो तो उतना टायर्ड नहीं लगता है, बट कहीं पे अगर 1-1.5 घंटा आपको कंटिन्यूअसली बैठे रहना पड़े तो वो बहुत टायरिंग होता है।
to you, to get to you, to get to you, to get to you. Oh yeah. 2, 3 धोता धोता। हाँ उठा दो, टायर्ड हो गई है। उसको भी बैठे रहना पड़ा ना 1-1.5 घंटा। क्यों के लिए 1 घंटा बैठना, समझ सकते हो? इससे बड़ा पनिशमेंट क्या होगा उसके लिए? क्यों? गुड मॉर्निंग। क्यों क्यों? बट क्यों? ये टी शर्ट तुमने ऐसे कैसे कर लिया? पहले मुझे ये बताओ, ये राज बताओ कैसे? इट्स अ परफेक्टली फिटेड टी शर्ट। इसको तुम सोते सोते ऐसे क्या कर लिया? लुक एट टी शर्ट। इसको निकाल दिया है। ये है शोल्डर पार्ट और ये है स्लीव्स। स्लीव्स अभी पीठ के ऊपर, शोल्डर यहाँ पे, और वो बिंदास घूम रही है। उसने एडजस्ट कर लिया अपने आप को वैसे ही, पता नहीं कैसे। उसको पता भी नहीं है, and she doesn't care। पुराने टी शर्ट का नया लुक दे दिया। बट आज ठंड है ना सूरज में। हाँ। हेलो ठंडा बच्चा, इतने ऐसे भी मेरी ठंडा बच्चा है। हाँ, प्राउड डॉग मॉम। क्यों? कर लो यार। आई थिंक क्यू को ये नया स्टाइल पसंद है। हैं क्यू? मामा लुक एट क्यू, कैसे पुराना टी शर्ट को नया बना लिया उसने। कियारा, यू आर अ रॉक स्टार। हाई फाइव। क्यू गिव मी हाई फाइव। हाई फाइव, हाई फाइव, हाई फाइव। क्यू क्यू रॉक स्टार हाई फाइव। क्यू क्यू हाई फाइव। ए हाई फाइव। अच्छा शेक हैंड, शेक हैंड। ट्रीटी देबो हाई फाइव। क्यों हाई फाइव? हाई फाइव। ट्रीटी दे, ट्रीटी। ओ बदमाश। अरे शेक हैंड। ये आलसी तुम लोग, तुम शिजुस बहुत आलसी होते हो क्या? हैंडशेक करके आना। शेक हैंड। एक तो इतनी भी क्या आलस है कि शेक हैंड नहीं कर रही है? शेक हैंड मामा, शेक हैंड আমার সোনা বেবি, शेक हैंड। তাহলে আমি দার্জিলিং চলে যাচ্ছি। মামা শেক হ্যান্ড। शेक हैंड দাও। শেক হ্যান্ড মামা। এই কে রায়? আমি যাচ্ছি ট্রিটি আনতে। ট্রিটি, তাহলে হাই ফাইভ। হাই ফাইভ করে দাও মামা। দেখেছিস কি বল? মামাকে হাই ফাইভ করে দাও। কিয়ারা হাই ফাইভ। হাই ফাইভ করে দাও। ট্রিটি দেবে। হাই ফাইভ, হাই ফাইভ। ট্রিটি কে খাবে? কে? ट्रीटी ट्रीटी। गुड मॉर्निंग गाइस। तो सुबह से फाइनली थोड़ा सा टाइम मिला कि मैं बैठ के आप सबसे बात करूं। जैसे आपने देखा सुबह से बच्चों को कि कल वैक्सीन के बाद कोई भी साइड इफ़ेक्ट अभी तक हमने नोटिस नहीं किया है। डॉक्टर ने भी कहा था कि इस वैक्सीन का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। नाउ लेट मी टॉक टू यू गाइस अबाउट दिस वैक्सीन। हो सकता है कि आप में से बहुत सारे लोगों को इस वैक्सीन के बारे में पता है। बहुत सारे लोगों ने ऑलरेडी ये वैक्सीन अपने बच्चों के लिए एडमिनिस्टर किया है। जिनको पता नहीं है, जैसे मुझे पता नहीं था, उनको बता दूँ। सो द वैक्सीन दैट फ्लरी एंड कियारा took yesterday, it's a kennel cough vaccine. So kennel cough basically respiratory tract, upper respiratory tract infection. The good part is kennel cough is not as dangerous as the other bacteria causing diseases that we know, like parvo or distemper. It is curable with antibiotics and also curable with time, but it can affect both puppies and adult dogs. Mostly adult dogs with their strong immunity system can resist the infection, but in case of a newborn puppy or a immunocompromised dog, the infection can grow till the lower respiratory tract, and it can cause serious illness and sickness in your baby. This is a very common question which will come to anyone's mind, that if this virus is not that deadly and this can be cured with antibiotics, तो vaccine की ज़रूरत क्या है? Now coming to the next part, this virus was found highly contagious and it can spread rapidly from one dog to other.
स्पेशली अगर आपके डॉग बहुत ज़्यादा दूसरे डॉग्स के साथ सोशलाइज करते हैं, जैसे कि जब हमारे बच्चे वॉक पे जाते हैं तो 4-5 बच्चों से और मिलते हैं, डॉग पार्क में खेलते हैं, या तो अगर आप अपने डॉग को शेल्टर में फ्रीक्वेंटली छोड़ते हो, या ग्रूमिंग पार्लर में जाते हैं जहाँ पे बहुत सारे और डॉग्स के साथ इंटरेक्ट करते हैं, वेट के पास जाते हैं तो 4-5 डॉग के साथ इंटरेक्ट करते हैं, क्योंकि डॉग्स का एक कॉमन बेसिक नेचर है एक दूसरे को स्नीफ करना. एंड दिस वायरस स्प्रेड्स थ्रू द एयरबॉर्न ड्रॉपलेट्स. तो इफ two dogs sniff each other and one is infected with the virus, so the other one can also very easily get infected with the same virus. And also if your dog sniff a area which is contaminated, they can still get the virus. The symptoms of kennel coughs are very similar to the natural cold and flu, so it is very difficult to know that whether your pup has got kennel cough or not only through some test and chest x-rays that can be found. कुछ दिन पहले जैसे फ्लरी को थोड़ा बहुत कफिंग का प्रॉब्लम हुआ था तो हमें भी वो डर लगा था, एंड वी गॉट हर टेस्टेड द एंटायर चेस्ट एक्सरे डन एवरीथिंग, but everything was normal. It was just normal cold and flu. तो उसके बाद we were much more scared and we started exploring about this vaccine online, and also we spoke to our vet and he said this is absolutely safe. तो without any worry you can give your babies these vaccinations. जनरली बहुत सारे सिटीज़ में ये नॉर्मल जो एकदम बचपन से जो वैक्सीन बच्चों को दिया जाता है उसी में ही इंक्लूडेड रहता है, पर एक स्टेट का मैंने देखा है कि वैक्सीनेशन का स्केड्यूल या कौन से वैक्सीनेशन दिया जाएगा ये अलग होता है थोड़ा सा. तो बैंगलोर में हमें कभी भी इस वैक्सीन के बारे में वेट ने सजेस्ट नहीं किया था. कोलकाता में हमने 2-3 लोगों से बात किया और हमें पता चला कि कोलकाता में ये बहुत अनकॉमन भी नहीं है कैनल कफ. तो आफ्टर गिविंग अ लॉट ऑफ थॉट वी फाइनली डिसाइडेड टू गिव फ्लरी कियारा दिस वैक्सीन. आई शुड मेंशन फ्यू मोर डिटेल्स अबाउट दिस वैक्सीन. तो जिस ब्रांड का हमने ये वैक्सीनेशन मतलब हमारे वेट ने दिया है दैट इज फ्रॉम नोबीवैक, एंड नोबीवैक का जो कैनल का वैक्सीन आता है वो एक्चुअली नॉर्मल जो यूजुअल वैक्सीन हमने देखा है जिसको बॉडी में इंजेक्ट किया जाता है वैसे नहीं देते हैं. तो इसको सिरिंज में लेके निडल्स को फेंक दिया जाता है एंड उसको नॉस्ट्रिल से पुश किया जाता है. तो ओनली यूजिंग 1 नॉस्ट्रिल, बहुत ही स्मॉल डोज थ्रू नॉस्ट्रिल इसको बॉडी में दिया जाता है. वैक्सीन देने के बाद वहाँ पे थोड़ा सा दर्द होता है, कभी कभी वो जगह थोड़ा सा स्वेलिंग हो जाता है उसमें, तो इन पे उस सब का कोई प्रॉब्लम नहीं था. एंड कियारा ने बहुत ही स्मूथली ये वैक्सीन ले लिया था थ्रू नॉस्ट्रिल्स, उसको समझ में भी नहीं आया था. फ्लरी हमारी थोड़ी सी टच सेंसिटिव है तो इसलिए वो थोड़ा रिएक्ट कर रही थी, बट वैक्सीन लेने के बाद बोथ वेर एब्सोल्युटली नॉर्मल. एंड सुबह भी आपने देखा दोनों खेल रहे थे तो कोई साइड इफेक्ट अभी तक नहीं हुआ है. तो दिस वॉज ऑल अबाउट द कैनल कफ वैक्सीन. हमने इसीलिए दिया है क्योंकि मुझे पता है मैं जैसे वीडियो में ये दिखाऊंगी आप लोग बहुत सारे सवाल करोगे ये कौन सा वैक्सीन है, क्यों देना पड़ा है, देना ज़रूरी है कि नहीं है. तो हमें लगा कि ये दे देना चाहिए, अगर देने से कोई प्रॉब्लम नहीं है तो बिना दे के रिस्क क्यों ले, इसलिए हमने दोनों को ये वैक्सीनेशन करवा दिया है. और आप भी अपने वेट से बात करो, दे विल एक्सप्लेन यू बेटर, और आप खुद भी थोड़ा सा रिसर्च कर सकते हो ऑनलाइन. आजकल ऑनलाइन में सारे इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है, बट मेक श्योर कि आप जहाँ से इन्फॉर्मेशन ले रहे हो वो कोई ट्रस्टेड सोर्स है जहाँ से आप जिसको आप रिलाई कर सकते हो. तो और कोई सवाल है तो ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हो, मैं ज़रूर आप लोगों का रिप्लाई करूँगी जितना मैं कर सकती हूँ. और इसके साथ आज का वीडियो भी यहाँ पे एंड करती हूँ. आई होप आपको अच्छा लगा है. अगर लगा है तो हिट द लाइक बटन, शेयर दिस वीडियो विद योर फ्रेंड्स एंड फैमिली, स्पेशली योर फ्रेंड्स हु आर पॉ पेरेंट्स, उनके साथ ज़रूर शेयर कीजिए तो आपके साथ साथ ये इन्फॉर्मेशन उनका भी काम आ जाए. एंड प्लीज़ डू सब्सक्राइब इफ़ यू हैवंट येट. सो आई विल सी यू गाइज इन माई नेक्स्ट वीडियो. Till then, you all stay happy, stay safe, and stay awesome. Bye bye.